पंप लो, मोबाइल देखो भूतू देखो। देखो, हाँ हाँ देखो, पंप लो, हाँ हाँ। ये बच्चा पंप ले रहा है, होशियार बच्चा। खांसी होता है इसको। अरे रे रे रे, पंप लो। इसमें भी गैस है क्या? वाइट वाइट गैस ही है। और एक बार देना है। 70 सेकंड तक रखना था। 70 सेकंड रखा नहीं इसीलिए। तब तक वो सांस ले लेगा, थोड़ी देर तक बढ़िया से चला जाएगा। इसको 70 सेकंड होल्ड करके रखना है बच्चे के मुंह पे। नाक तो तुम छुड़ा दिया। गुड, वेरी गुड।